नमस्ते। आज हम करेंगे कपालभाति। बहुत से लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं कि हमसे कपालभाति नहीं होती, अच्छे से हम स्टॉक नहीं लगा पाते। तो इस वीडियो में हम बताएंगे आपको कि कैसे इसका सही तरीका करने का, और जिससे कपालभाति नहीं होती उसको बताएंगे कि कैसे करें। चलिए सीधे बैठेंगे, पूरा लंबा गहरा सांस भरेंगे, एक्सेल करेंगे दोनों नोस्ट्रिल से फोर्सफुली। आपका स्ट्रोक इतना प्रॉपर होना चाहिए, जो आपका बेली बटन है, नेवल है, वो आपके बैक के साथ जाके टच हो। पूरी कोर आपकी एंगेज होनी चाहिए। जब आप एक स्ट्रोक लगाएं तो आपका बेली अंदर की तरफ जाके हल्का सा ऊपर की तरफ लिफ्ट होना चाहिए। वो नेचुरली होना चाहिए, आपको एंगेज नहीं करना है। जैसे कई लोग क्या करते हैं, इसका उल्टा करते हैं ऐसे। अब उनको कैसे करना चाहिए, इसका सही तरीका, हल्का सा मुंह खोलेंगे पहले, फिर मुंह खोल के स्ट्रोक लगाएंगे, फोर्सफुली माउथ से एक्सेल करेंगे। करते करते एक्सेल धीरे से मुंह बंद करते चले जाएंगे। एक सेकंड में एक स्टॉप। अगर ज्यादा फास्ट करेंगे तो वो भस्त्रिका में कन्वर्ट हो जाएगा ऐसे। वो हाई ब्लड प्रेशर वाले के लिए दिक्कत देगा, हाइपरटेंशन वाले के लिए दिक्कत देगा, माइग्रेन वाले के लिए दिक्कत देगा, कोई हार्ट पेशेंट होगा उसके लिए दिक्कत देगा। तो 1 से 2 सेकंड में एक स्ट्रोक लगाओ। स्ट्रोक को प्रॉपर लगाइए, जिससे आपको उसका पूरा लाभ मिले कपालभाति का। फिर से देखेंगे कैसे करेंगे। हमें फोकस करना है एक्सेल पे, इनहेल नेचुरली होने देंगे। और प्रिकॉशन किसको रखने हैं, जिसके अभी अभी कोई नई सर्जरी हुई हो या कोई प्रेग्नेंट लेडी हो, वो इसको अवॉइड करें। या किसी को हर्निया हो एब्डोमेन एरिया में। धन्यवाद।